अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू वाई बी आर की दुनिया। तो क्या हाल है जी आप सबके। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। आज जी मैं काफ़ी अर्से बाद जो है आपकी खिदमत में हाज़िर हो गया हूँ। तो मेरे उसकी वजह ये थी कि मेरे पेपर चल रहे थे तो मैं उसमें थोड़ा बिज़ी रहा। तो अब मैं थोड़ा फ्री हो गया हूँ तो मैंने कहा आपके लिए कोई कंटेंट ला दूँ। और आज का मसला बड़ा संगीन है और आज का आप मेरा सेटअप भी देख रहे होंगे थोड़ा चेंज है। आपको बताइएगा कमेंट्स में कि आपको ये कैसा लगा सेटअप मेरा। तो वो मसला ये है कि यामाहा वाई बी आर हो, वाई बी आर जी हो, वाई बी जी हो, वाई बी जी डी एक्स हो, जो मर्ज़ी बाइक हो यामाहा की, उसमें टिक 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 की नॉइज़ आ जाती है। तो अमूमन वो मसला होता है कि टैपर्स का मसला हो सकता है या टाइमिंग चेन का हो सकता है, या अगर बहुत पुराना बाइक हो गया तो पिस्टन का भी मसला हो सकता है। तो अगर ये चीज़ें आपकी ना ठीक हैं, अगर आपको पक्का यकीन है ना ये चीज़ें ठीक हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए है। ये आपको पक्का यकीन है कि ये मेरी इंजन बिल्कुल ठीक है लेकिन फिर भी वो नॉइज़ नहीं जा रही। तो आज मैंने एक और नया मसला पकड़ा है जिसकी वजह से ये टिक टिक नॉइज़ आ जाती है। और आपको पता है कि मैं अपनी मेंटेनेंस खुद करता हूँ, अपने बाइक की टैपर्स को ठीक कर लेता हूँ, चैन को ठीक करता हूँ। तो मैंने इसको इग्नोर करना शुरू कर दिया था। मैंने कहा आती है तो आने दे, क्योंकि मैंने काफ़ी चेक किया था। मैंने हर चीज़ टैपर्स वगैरह चेक किया, मैंने टाइमिंग चेन यूँ डलवाई थी, पिस्टन मेरा भी ठीक है। तो मैंने ना फिर इग्नोर करना शुरू कर दिया। मैंने कहा क्या कर सकते हैं, कुछ कर भी तो सकते नहीं। तो मेरी छुट्टियां हो गई पेपरों के बाद, तो मैंने कहा थोड़ी मेंटेनेंस कर लेते हैं बाइक की। मैंने सेट की और मिक्सचर सेट किया बाइक का, और फिर मैंने प्लग खोल के साफ़ करके आज मैंने इस बार जो है प्लग का गैप एडजस्ट किया। और प्लग का गैप जो मैंने चेंज किया वही असल वजह बनी मेरे बाइक के इंजन की टिक टिक नॉइज़ ख़त्म करने की। जी हाँ, ये इतना छोटा सा मसला था और हम इसमें नाकाम रहे इसको सही करने में। तो ये बस हो गया अल्लाह की तरफ से। तो इसके बाद अब मुझे पता चला है कि गैप अगर एडजस्ट ना हो बाइक के प्लग का या गाड़ी के प्लग का भी, तो भी ये नॉइज़ टिक टिक की आ सकती है। तो मैं तो बड़ा जी खुश हो गया माशाल्लाह। मेरा बाइक जो है 0 मीटर हो गया वो जैसे 0 मीटर इंजन की साउंड होती है बिल्कुल वैसे ही टिप टॉप नॉइज़ हो गई है। तो नॉइज़ नहीं यार, साउंड है नॉइज़ का नाम सुन के ना यामा वालों के ना नॉइज़ ही बन गए। मुझे थोड़ा सा नज़ला था तो मैंने सोचा शायद मेरा कोई कान बंद हुए पड़े तो इस वजह से आवाज़ नहीं आ रही। तो मैंने वीडियो रिकॉर्ड की मोबाइल से और मैंने ना बाकायदा हैंड फ्री लगा के सुना कि ताकि मुझे अच्छी तरह अंदाज़ा हो जाए कि बिल्कुल पक्का हो जाए कि आवाज़ नहीं आ रही अब। तो जब मैंने हैंड फ्री लगा के सुना तो मुझे अब पक्का यकीन हो गया था कि बाइक जो है मेरा बिल्कुल A1 हो गया। तो अब जो है बाइक की स्मूथनेस में बड़ा फ़र्क पड़ा और बड़ा अखीर मज़ा आ रहा है। तो ये छोटी सी वीडियो थी। तो मैंने कहा अगर आपको कोई ऐसा मसला आता है तो आप ये भी इंशाल्लाह ट्राई करें, तो उम्मीद है कि आपका मसला भी जो है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो ये अगर वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।